Ladies and gentlemen, it's time now to move on to our next presentation, which is by NABARD. And joining us here today on behalf of NABARD is Shri Abhishek Shukla. He's a manager with NABARD. Let's give him a rousing applause and please welcome him. Yeah, hi, good afternoon, everyone. I'm Abhishek Shukla, and I know this post-lunch sessions are a little heavy on the sleep birds, but still I'll try to engage you and I'll try to inform you what are the various initiatives and schemes that have been undertaken by NABARD. One does not usually associate technology in the conventional sense with Indian agriculture. However, I would like to iterate that the scenario is very significantly changing. It has changed over the past 4-5 years significantly, with agri-tech startups reporting almost 50% CAGR in the last 5 years. So yes, agri-tech has become a significant new thing in the startup marketplace. So I'll inform what are the various initiatives taken by NABARD in this respect. Next slide, please. So before I proceed, right, I'll just give you a background of what is NABARD and what it is looking after. Our essential mandate is regarding catering to the rural development. And then this rural development, all sort of farm sector and non-farm sector entities come into place. So typically we were into, next slide. Typically we were into refinance activities. Yeah, so I'll just go through it briefly and then we'll go and discuss regarding startups. So typically what we did was refinance activities. We were acting as bankers to the banks. So banks provide out lending and finance to agricultural, to farmers, to agri startups, and against these agri startups, against these agricultural loans, NABARD is providing refinance activities. There are various developmental initiatives which include financial inclusion for rural development area, out of these development activities, one of the critical component that NABARD is now focusing is on developing rural entrepreneurship. So essentially, rural entrepreneurship translates into agri startups. They might be not as fancy as probably in an urban setting, but I would like to emphasize that even farm sectors, FPOs that are coming up, PAC societies that are there, they are entrepreneurial in their own particular domain, and they have been doing it with and without our support for a very long time now. Funding, we provide rural infrastructure. There is a very rural infrastructure development fund. It is one of the pillars of NABARD's assistance, through which we provide infrastructural facilities to the rural areas. This includes IT systems, which are utilized, which act as a multiplier. Technology has always acted as a multiplier for the rural entrepreneurship. Then the other functions are supervisions of cooperatives and RRBs. So that is, yeah, I don't think so that would concern us. Next, next. So coming to startups, the whole mantra, the startup ka mahakumbh jo yahan pe chal raha hai. Ab hum log ko pata hai ki agriculture field mein bahut sare issues hain, bahut sare problems hain. Isme I've listed down some, aur isme se kahi aise activities ho sakte hain, issues ho sakte hain jo include nahi kiye gaye. Fragmented land holding, soil quality hamari decline kar rahi hai, hamara water table decline kar raha hai. Productivity is very limited. Low levels of mechanization hai, labor shortage hai. मार्केट लिंकेजेज हैं जो एग्री सप्लाई चेन्स हैं, दे आर नॉट वेरी रोबस्ट. ठीक है, हाई लेवल्स ऑफ वेस्टेज हो रहा है, प्राइमरी प्रोसेसिंग वैल्यू एडिशन जो होना है वो नहीं हो पा रहा है. सो मतलब आप कोई भी एक टिपिकल सप्लाई चेन उठाइए एग्रीकल्चर की, और उसमें हर कंपोनेंट पे आप देखेंगे तो हर प्री प्रोडक्शन लेवल, प्रोडक्शन लेवल, पोस्ट प्रोडक्शन लेवल, सब में इशूज़ हैं. अभी एक रिसेंट लेबर प्रोडक्टिविटी रिपोर्ट इस published by Delhi School of Economics.
तो उन्होंने दे हैव ब्रॉट आउट दिस प्रोडक्टिविटी रिपोर्ट जहाँ पे एग्रीकल्चर सेक्टर की प्रोडक्टिविटी विथ रिस्पेक्ट टू ऑल द सेक्टर्स इन इंडिया इज द लोएस्ट एंड दैट डज नॉट कम एज अ सरप्राइज. हमारी ऑलमोस्ट 50% जनता इज इन्वॉल्व इन एग्रीकल्चर एंड हमारी जो GDP का कंट्रीब्यूशन है दैट इज़ अराउंड 16-17%. सो इट इज़ बट ऑब्वियस कि भाई एग्रीकल्चर प्रोडक्टिविटी इज वेरी स्मॉल इज लेस. अब इफ द प्रोडक्टिविटी इज लेस इट प्रोवाइड्स हंटिंग ग्राउंड फॉर स्टार्टअप्स. अब जहाँ पे देर आर इशूज एंड अ सप्लाई चेन विच इज प्लेग्ड विद इशूज इट ऑल्सो प्रोवाइड्स स्टार्टअप्स एन अपॉर्चुनिटी टू प्रोवाइड सोल्यूशंस. और मतलब आई विल से पीपल आर जंपिंग ऑन द बैंड वैगन बिकॉज 22 में द ग्रॉस मर्चेंडाइज वैल्यू हैज़ बीन एस्टिमेटेड टू बी अराउंड 5 billion USD एंड विच इज़ एस्टिमेटेड बाई 2027 टू ग्रो अप टू $34 billion. एंड दिस इज़ अ वेरी रीसेंट रिपोर्ट दैट हैज़ बीन ब्रॉट आउट बाई एवेंडस कैपिटल लिमिटेड. सो आई एम कोटिंग डेटा फ्रॉम दैट पर्टिकुलर रिपोर्ट. And in and even in our economic survey, the recently released economic survey for 2022 by Government of India, they have also indicated that the pace of agri startups gaining funding has increased significantly in the last 4 to 5 years, with the startups having an increased growth of almost 50% CAGR in these 4-5 years. So, like then we'll go. So we'll go one by one. What next slide? Okay. So अच्छा, I think we skip one. एक पीछे. Sorry, थोड़ा सा start tech की बात कर रहे हैं एंड नॉन टेक के तरह बिहेव कर रहे हैं पर सॉरी फॉर दैट थिंग. सो या एक ये बहुत ही जेनरिक लैंडस्केप है दैट वी आर डिस्कसिंग अबाउट इंडियन एग्रीकल्चर. अब इसमें आप देखिए लैंड डेटाबेस की बात करें, कोई भी अर्बन सेटिंग में जा रहे हैं आपको अगर आपको इफ़ यू आर परचेजिंग अ हाउस ठीक है ना एंड यू नीड टू गेट इट्स सिक्योरिटी डॉक्यूमेंट रजिस्ट्रेशन, आप एक लीगल सर्च रिपोर्ट निकालते हैं आपको तुरंत मिल जाता है एंड द इशू इज़ एड्रेस्ड. आप कहीं किसान के पास जाएंगे तो उसको खस्ता कतौनी निकालने में, उसको वेरिफिकेशन करवाने में, उसका म्यूटेशन करवाने में मतलब आपके पसीने छूट जाएंगे, आपको नहीं मिलता ठीक है. इवन दिल्ली जैसी जगह में एक होता है किसान क्रेडिट कार्ड, इफ पीपल मस्ट बी अवेयर ऑफ किसान क्रेडिट कार्ड होता है जिसका आपके लिए आपको लैंड रेवेन्यू लैंड रिकॉर्ड चाहिए होता है. तो आपको लैंड रेवेन्यू रिकॉर्ड निकालने के लिए आपको नहीं मिल पाता है. कई लोगों को KCC इसलिए नहीं मिल पाता है क्योंकि भाई उनको लैंड रेवेन्यू रिकॉर्ड नहीं है, उनका जो लैंड की ओनरशिप की हिस्ट्री है वो प्रूफ नहीं दे पाते हैं. तो मतलब स्टार्टिंग पॉइंट, अब एक अगर एग्रीकल्चर की बात कर रहे हैं हम और उसका स्टार्टिंग बेस क्या होता है कि भाई उसका लैंड, उस लैंड की ओनरशिप वो प्रॉपरली इस्टेब्लिश नहीं कर पाता है. तो मतलब स्टार्टिंग पॉइंट अगर हम लोग देखें कि कहाँ से हम लोग इंटरवेंशन इंडिकेट कर सकते हैं, तो स्टार्टिंग पॉइंट हो गया आपका डिजिटल लैंड बेस हो गया, डिजिटल फार्मर डेटा बेस हो गया, क्रॉपिंग डेटा बेस हो गया. फिर नेक्स्ट इफ़ वी कम टू द प्रोडक्शन इट्सेल्फ. प्रोडक्शन में आप देखेंगे आपको मतलब क्या जो प्रॉब्लम है, एक कोई मैन्युफैक्चरिंग आप फैसिलिटी इस्टेब्लिश कर रहे हैं, मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी इस्टेब्लिश करने के लिए आपके पास हज़ारों डेटा हैं ठीक है, आपके कॉम्पिटिटर्स बहुत हज़ारों हैं, आपके पास ये पता है कि पॉइंट ए टू बी में मार्जिन कितना है, कितना मिलेगा मेरे कॉम्पिटिटर्स को, कितना मिलना है. एग्रीकल्चरल लैंडस्केप में अनफॉर्चुनेटली अभी डेटा सेट इतने रिलायबल नहीं हो पाए हैं. तो एग्री स्टार्टअप्स के लिए ये पॉइंट है, ऑफ कोर्स दिस इज़ अ चैलेंज कि भाई यू विल बी द वन हु हैज़ टू जनरेट द डेटा, यू विल हैव टू बी द वन हु हैज़ टू गो इनटू द फील्ड एंड कम अप विद द डेटा. पर आपको फर्स्ट मूवर एडवांटेज वहाँ पे मिलता है क्योंकि यू आर द वन हु इज जनरेटिंग द डेटा, तो यू आर एबल टू यूटिलाइज इट एंड यू आर द ओनरशिप, यू हैव द ओनरशिप ऑफ द डेटा एंड यू कैन यूटिलाइज इट टू द बेस्ट ऑफ योर पोटेंशियल. अब इसी में स्मार्ट इरिगेशन की भी बात आई है, ग्रीन न्यू टेक्नोलॉजीज डेवलप हो रही हैं, ड्रोन टेक्नोलॉजी आ रही है. ड्रोन टेक्नोलॉजी के थ्रू आप AI बेस्ड सॉफ्टवेयर के थ्रू डिजीज डिटेक्शन, टाइमली डिटेक्शन ऑफ द डिजीज और उसका सोल्यूशन प्रोवाइड करने के लिए देर आर एम्पल अपॉर्चुनिटीज़ कमिंग अप.
तो ये आपके प्रोडक्शन स्टेज हो गया। पोस्ट प्रोडक्शन में क्या हो रहा है, पोस्ट प्रोडक्शन में आपके लॉजिस्टिक्स की बात करते हैं। लॉजिस्टिक्स में क्या इशू है कि किसान, एक किसान है वो एट मैक्स क्या करेगा, वो एट मैक्स अपना सामान को लेके मंडी में, एपीएमसी मंडी होती है जहाँ पे वो बेच देता है। अब उस मंडी में उसको मतलब उसका जो कहते हैं इनपुट कॉस्ट है, कई बार वो तक रिकवर नहीं होता है। मतलब ये सिचुएशन हो जाती है कि किसान को कहना पड़ता है कि मैं आई विल डिस्ट्रॉय द एंटायर क्रॉप ऑन माई फील्ड इंस्टेड ऑफ टेकिंग द एक्स्ट्रा बर्डन ऑफ ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट इन एंड देन गोइंग टू द मार्केट एंड कमिंग आउट दैट कि भाई मेरे को तो अपना प्रोडक्शन की वैल्यू नहीं है, ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट का तो अलग अलग झमेला है। तो दैट इज़ द सिचुएशन। अब इसका सोल्यूशन क्या है, वी नो द प्रॉब्लम कि जो सप्लाई चेन्स हैं दे हैव नॉट बीन डेवलप्ड टू अ वेरी सिग्निफिकेंट एक्सटेंट। काफ़ी कोशिश करी गई है उसको स्ट्रीमलाइन करने की, बट नाउ प्लेयर्स आर कमिंग अप, जैसे निंजा कार्ट हो गया, दीज आर वेरियस स्टार्टअप्स विच आर ट्राइंग टू स्ट्रीमलाइन द एग्रीकल्चरल सप्लाई चेन्स। इसमें मार्जिन बहुत ज़्यादा है। अब आप सोचिए कि जब 33% आपका पोस्ट हार्वेस्ट लॉसेज हैं, बहुत स्टडीज़ हैं कि पोस्ट हार्वेस्ट लॉसेज आर ऑलमोस्ट टू द एक्सटेंट ऑफ 33%। 33% प्रोडक्शन का आपका अगर लॉसेज हो जा रहा है तो आप यू कैन इमेजिन व्हाट सॉर्ट ऑफ मार्जिन्स दैट आर अवेलेबल। अगर आप उसमें से मतलब 33% का भी 1/3 आप करते हैं तो 11% आप ऐसे ही से बचा रहे हैं। ठीक है, उसी का जो पिक्टोरियल डिस्क्रिप्शन है, अगेन नेक्स्ट स्लाइड। ठीक है, दिस आई हैव इंडिकेटेड ऑन वेरियस अदर फैसेट्स। अगर आप देखेंगे फार्म मैनेजमेंट, डेटा एनालिटिक्स, एग्री इनपुट टू मार्केट प्राइसेस, एग्री आउटपुट मार्केट प्राइसेस, मैकेनाइजेशन, एग्री फाइनेंसिंग, लाइफ स्टॉक मैनेजमेंट। ये आप एसेंशियली आप ये मतलब आप जिसको कहते हैं रूल ऑफ थंब ले सकते हैं कि आप कोई भी एग्रीकल्चरल सप्लाई चेन में देखें, आप वहाँ पे थोड़ा सा अगर इफ़ यू गो इन डेप्थ यू विल रियलाइज कि देर आर लॉट ऑफ इनफिशियंसीज दैट कैन बी एड्रेस्ड। एंड वो मतलब ऐसे लो हैंगिंग फ्रूट है, वो ऐसा नहीं है कि आपको बहुत ज़्यादा उसमें यू हैव टू डेल्व इनटू इट एंड कम आउट विद अ सोल्यूशन। बहुत लो हैंगिंग फ्रूट्स हैं, बट स्टिल क्योंकि आपको आपके पास रिलायबल डेटा नहीं है, आप अर्बन सेटिंग में हैं, मैनुफैक्चरिंग इंडस्ट्री आप सेटअप कर रहे हैं, तो आपको पता है कि आपका मार्केट कितना है। आपके कॉम्पिटिटर से आपको डेटा मिल जाए, पता चल जाता है कि भाई आपका इतना मार्केट स्पेस है, इसमें आपको इतना अपना क्या आपको एडिशन एड ऑन करना है, क्या क्या मेरी कंटिजेंसीज हैं। एग्रीकल्चर में कंटिजेंसीज भी बहुत ही अनरिलायबल हैं, मानसून आएगा कि नहीं आएगा, कितनी बारिश होगी नहीं है बारिश होगी, टेम्परेचर मतलब क्रॉप उन्होंने उगाया थोड़ा सा पहले गर्मी पड़ना स्टार्ट होगी तो क्रॉप की क्वालिटी ख़त्म होगी, आपका जो पोस्ट प्रोडक्शन होगा जो प्रोडक्शन होगा वो डिक्रीज हो जाएगा। तो देर आर, अब अगर इसी में कोई स्टार्टअप विच कैन कम अप विथ अ रियलिस्टिक प्रडिक्शन मॉडल्स, क्लाइमेट प्रडिक्शन मॉडल्स, तो दे विल हैव एन एडवांटेज। और आप सोचिए अगर रियलिस्टिक आपका प्रडिक्शन क्लाइमेट प्रडिक्शन मॉडल हुआ तो आपको कितनी बड़ी मार्केट होगी, जो पूरी इंडिया की मार्केट है, एग्रीकल्चर मार्केट है, एग्रीकल्चर जो भी प्रोड्यूसर्स हैं दे आर लुकिंग फॉर रिलायबल इनपुट्स ऑन दिस क्लाइमेट फ्रंट। तो मतलब हर पॉइंट पे देखेंगे आपको यू विल कम अप विद इनएफिशिएंसीज दैट कैन बी एड्रेस्ड। हाँ, नेक्स्ट स्लाइड। अब आई विल कम टू, ये तो प्रॉब्लम मैंने गिना दी, प्रॉब्लम गिनाना बहुत आसान होता है। अब नबार्ड क्या कर रहा है इनको एड्रेस करने के लिए, तो व्हाट वी हैव आर वी आर सपोर्टिंग, लाइक वी हैव 3-4 एवेन्यूज थ्रू विच वी आर सपोर्टिंग वेरियस स्टार्टअप्स। तो फर्स्ट इज सपोर्ट, वी आर प्रोवाइडिंग ग्रांट असिस्टेंस टू वेरियस एग्रीकल्चरल यूनिवर्सिटीज अक्रॉस इंडिया फॉर सेटिंग अप इंक्यूबेशन सेंटर्स। देन देयर इज अ कैटालिटिक कैपिटल फंड, स्ट्रैटेजिक इन्वेस्टमेंट्स, एंड वी हैव अ सेपरेट एंटिटी कॉल्ड नैप वेंचर्स विच इज एक्टिवली इन्वेस्टिंग इन टू वेरियस एग्री स्टार्टअप्स। नेक्स्ट स्लाइड। कैन वी स्किप टू स्लाइड नंबर 12? सो आई विल गो अहेड एंड विथ व्हाट वी हैव एक्चुअली डन। वी हैव इन प्लेस 7 इंक्यूबेशन सेंटर्स एंड वी हैव कवर्ड द एंटायर लेंथ एंड ब्रेथ ऑफ इंडिया
like major agricultural universities such as Tamil Nadu Agricultural University, then in Gujarat there is one in Gujarat Agricultural University. So there are a number of agricultural universities with which we have tied up, and we have set up incubation centers. Till date, in these incubation centers, we have almost provided a grant assistance of 65 crores. Although the amount might be minuscule, but so these startups are very nascent stage. So to address, to provide the hand-holding support to these startups, we are providing them grant assistance through these incubation centers. There is a bootstrap assistance also that is available to the startups. Since we are seated in North India, just informing that there is one startup incubation center in Hisar. It is in it has been developed in collaboration with Haryana Agricultural University. Any incubatees which are interested, they may contact HAU. They have a very simple process of shortlisting the incubatees. It is open throughout. The window for application is open throughout the year. There is a simple form that needs to be filled up, and there is a screening process after which a person becomes a part of that incubation center, and NABARD passes on the benefits through these incubation centers. For example, some of the startups supported by these incubation centers have also been sponsored for this this particular exhibition. So if we overall we see that इसमें मतलब नबार्ड का रोल कैसे और वाइटल हो जाता है, होता क्या है कि आप एक ट्रेडिशनल इंक्यूबेशन सेंटर पे जाएंगे तो वहाँ पे आपके पास कैप्टिव क्लाइंट नहीं होंगे. तो नबार्ड, सिंस वी हैव बीन इन दिस फील्ड फॉर अ वेरी लॉन्ग टाइम, हमारे पास फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशंस हैं, ठीक है. FPOs इज एसेंशियली, फॉर पीपल हु डोंट नो, ग्रुप ऑफ लार्ज लाइक ऑलमोस्ट 200 टू 500 फार्मर्स which come together to ensure that there are economies of scale. अब अगर 200 से 500 farmers आपके पास हैं और they provide कि भाई हमें ये problem हो रही है हमारे क्या कहते हैं production system में या हमारे logistic में हमें ये problem है, तो आपको 500 मतलब का sample space अपने को product testing करने का, 500 जनों का तो sample space आपको वहीं पे मिल गया कि आपने कोई particular technology develop करी, आपको you want to जो प्रोडक्ट मार्केट फिट करने का चेक करने की बात होती है, आपने देखा कि आपके पास 500, और ये मैं केवल एक एफपीओ कर रहा हूँ. इस तरह से ऑलमोस्ट द नबार्ड थ्रू इट्स इन वेरियस स्टेट्स इट हैज ऑलमोस्ट अराउंड 500-600 एफपीओस. तो आप सोच लीजिए इतनी बड़ी सैम्पल स्पेस ऑलरेडी हमारे पास है, जो सैम्पल प्रॉब्लम्स होती हैं, प्रॉब्लम स्टेटमेंट जिसको इश्यू, जो वैल्यू प्रोपोजिशन है जिसको स्टार्टअप स्कैन एंड विसेज टू एड्रेस, वो दैट वी ऑलरेडी हैव. आपको पायलट टेस्टिंग करनी है, दैट वी ऑलरेडी हैव. आपको उस ब्रांच की स्पेशलाइजेशन आपको चाहिए, स्पेशलाइज इंफॉर्मेशन चाहिए. अब व्हाट बेटर एवेन्यू देन द एग्रीकल्चरल यूनिवर्सिटीज़, जिन एग्रीकल्चरल यूनिवर्सिटीज़ में वो इंक्यूबेशन सेंटर होस्टेड है, दे हैव देयर प्रोफेसर्स एसोसिएटेड विद द इंक्यूबेशन सेंटर, दे विल प्रोवाइड यू द टेक्निकल इनपुट. सो मतलब नबार्ड प्रोवाइड्स द राइट फिट ऑफ वेरियस मतलब वेरियस स्टेक होल्डर्स इन द प्रोसेस. गवर्नमेंट से लाइजनिंग करनी है, नबार्ड इज देयर टू इंश्योर गवर्नमेंट लाइजनिंग. आपको एग्रीकल्चरल यूनिवर्सिटी से लाइजनिंग करनी है, दैट इज टेकन केयर बाई नबार्ड. फाइनेंसिंग की बात हो रही है, दैट अगेन नबार्ड इज प्रोवाइडिंग टू एन सर्टेन एक्सटेंट. देन अदर्स, एंड आपका अगर आपका मॉडल इज ल्यूक्रेटिव तो देन अदर डिपार्टमेंट्स ऑल्सो पिकअप. जैसे RKVY रफ्तार वाला है, दे प्रोवाइड एडिशनल सपोर्ट टू Agri startups as well. Next slide, slide number 14. So this is another catalytic capital fund. ये I told you that incubation centers में हम लोग bootstrap assistance provide करते हैं. Bootstrap assistance उसके नाम की तरह है, वो भी bootstrap है, तो उसमें भी बहुत ज़्यादा significant amount नहीं रहता है. अब अगर आप अपना मॉडल को प्रूफ कर सकते हैं, उसके बाद जो एक वैलिड ऑफ डेथ होती है कि भाई आपने अपना मॉडल प्रूफ कर दिया पर उसको मार्केटेबल बनाने के लिए, वो जो पीरियड होता है उस समय आपको सपोर्ट चाहिए, असिस्टेंस चाहिए, तब हियर दिस कैटलिटिक कैपिटल फंड कम्स इनटू प्लेस. तो इसमें अप टू 1 crore
NABARD provides through its incubation center assistance to various agri startups. But वही है कि since the amount is huge, तो आपका क्या कहते हैं screening process is also tougher vis-a-vis admission into the various incubation centers. अब आप इसको क्या कहते हैं product development, testing trials, test marketing, mentoring, professional consultancy, IPR, इन सब के लिए this catalytic capital support can be utilized for. Then slide number 17. अब ये तो आपका जो हैंड होल्डिंग की बात कर दी, इंक्यूबेशन सेंटर की बात करी, पर स्टार्टअप्स को चाहिए पैसा. पैसा कहाँ से आ रहा है, NABARD कैसे पैसा दे रही है, इट इज़ अ वेरी ऑफ्टन आस्क्ड क्वेश्चन. तो इसके लिए हम लोग ने एक्चुअली एक अलग से अपनी एक सब्सिडी खोली है विच हैज़ अ कॉर्पस ऑफ अराउंड 500 CR. दे आर लुकिंग इन टू पोटेंशियल स्टार्टअप्स जिनका क्या कहते हैं विच हैव बीन एबल टू प्रोवाइड अ प्रूफ ऑफ कॉन्सेप्ट एंड उनमें फिर इन्वेस्ट कर रहे हैं हम लोग. तो इट इज़ अ कैटेगरी 2 ऑल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट फंड सर्टिफिकेट फ्रॉम सेबी. एंड इसमें द रिसेंट पोर्टफोलियो इंक्लूड्स जय किसान, उन्नति, कृषि तंत्र, सत्युक्त, टेंडर कट्स. वी रिसेंटली वी वेयर इन्वेस्टेड इन टू फर्जो एज वेल एंड वी कैश्ड आउट ऑफ दैट आफ्टर गुड रिटर्न. सो थ्रू दीज सब्सिडरीज एंड ऑल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट फंड्स वी आर ऑल्सो इन्वेस्टिंग इन टू फंड्स लाइक ओमनीवर, कैस्पियन इंपैक्ट इन्वेस्टमेंट फंड. तो उनके थ्रू वी आर इन्वेस्टिंग इन टू द स्टार्टअप एज वेल. थोड़ा सा राउंड अबाउट हो जाता है पर दैट इज़ हाउ वी आर एबल टू इंश्योर कि भाई वी हैव अ बेटर आउटरीच टू वेरियस स्टार्टअप्स. दैट वुड बी ऑल फ्रॉम माई साइड. आपको कोई क्वेश्चन हो, एनी क्वेरीज, यू कैन रीच आउट टू NABARD एट न्यू दिल्ली RO रीजनल ऑफिस. आर ईमेल आईडी इज delhi@nabard.org. तो इफ़ यू हैव एनी क्वेरीज एनीथिंग. Thank you. That was NABARD's presentation, and representing NABARD today, here was Mr. Abhishek Shukla. May I invite once again on stage Ms. Alka Sashdeva from AICRA to kindly present a memento. As a token of our appreciation and thanks, we'd like to thank Mr. Abhishek Shukla. Thank you.